फ्रेंड्स, सो आज मैं करने जा रही हूँ अनबॉक्सिंग एंड मैंने अपनी छोटी सिस्टर के लिए एक चीज़ ऑर्डर की थी, मतलब एक जिपर ऑर्डर किया था, तो मैं वो आपको दिखाऊंगी। तो और हाँ, ये मैंने ना अमेज़ॉन से ऑर्डर किया। मैंने जब इसको लिया तो मुझे कुछ ऐसा दिखाई एंड यहाँ पर एक स्टोरी लिखी हुई है, तो पहले मैं इसको पढ़ूंगी और उसके बाद मैं अनबॉक्सिंग। अच्छा आइडिया है ना, और मैं रीडिंग भी इम्प्रूव। चलिए फिर रीड करते हैं। When my husband training to swim across the English Channel, he needed to make nutrition bars and snacks at my favorite among all. Okay, ये बहुत अच्छी स्टोरी थी, मुझे अच्छी लगी लाइक के बारे में। My story, ओह ये किसी की स्टोरी है और उनका नाम भी लिखा हुआ है, मैं बताती हूँ, विजया रमन। ओके, तो और इसके आगे लिखा है #IamAmazon। Okay, wait, one more. This box holds more than just a product. It holds lakhs of stories of our sellers, and we are proud to deliver them to you with Amazon Story. #Amazon Store. Your camera over Ibn Sara's face to scan the QR code or visit amazon.in. Story boxes and discover more such spring stories of Amazon sellers. तो इस फेस को ज़रूर स्कैन करूँगी और इंटरेस्टिंग सेलर्स के बारे में स्टोरीज जानूंगी। तो अब मुझसे वेट नहीं किया जा रहा, अब इसको ओपन कर। इसको साइड रख। तो ये जो Amazon है ना, ये बहुत अच्छी पैकिंग करके देता है कि आपका प्रोडक्ट जो भी आपने मंगाया है वो डैमेज ना हो जाए। तो मुझे तो बहुत अच्छा लगता है Amazon। तो अभी इसको खोलते हैं, क्योंकि मुझसे ना आप समझ ही सकते हो क्या होता है। ओह वाओ, ईवा को ना एनिमल्स एंड बर्ड्स, डॉग्स बहुत अच्छे लगते हैं, तो शायद से इसीलिए मम्मा ने ये ऑर्डर किया है ईवा के लिए, स्पेशली ईवा के लिए ऑर्डर किया है। देख रहे हैं, समझ रहे हो आप समझ रहे हो। ओह वाओ, ये कितना सुंदर है। ओह वाओ, मुझे इसका कलर भी बहुत प्यारा सा लग रहा है। आपको भी ये सब प्रोडक्ट्स चाहिए तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिए, जल्दी से जाइए और ये सब प्रोडक्ट जल्दी से ऑर्डर कीजिए ताकि जल्दी से आ जाइए। बाय, थैंक्स फॉर वाचिंग और लाइक माय वीडियो, सब्सक्राइब माय चैनल, प्लीज प्रेस द बेल आइकन फॉर न्यू अपडेट। ये डकी भी आपसे बाय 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 बाय।